हेलो फ्रेंड्स, इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं वेब सॉकेट के बारे में। ओके, वेब सॉकेट इज एन a communication protocol that enable the bidirectional real-time communication between the client and server. वेब एप्लीकेशन ऐसे हैं, वेब सॉकेट्स ऐसे जो हम क्लाइंट और सर्वर दोनों को भी कम्युनिकेट करने के लिए बाय डायरेक्शनल साइमल्टेनियसली आपको सर्वर के साथ भी कम्युनिकेट करना है, उसी के साथ साथ आपको क्लाइंट के साथ भी कम्युनिकेट करना है। तो उसको कम्युनिकेट करने के लिए हम यूज करते हैं वेब सॉकेट का। वेब सॉकेट टाइपिकली ब्राउजर के साइड को यूज होता है या फिर सर्वर, दोनों को यूज किया जाने के लिए। ट्रेडिशनली HTTP रिक्वेस्ट होगी, फॉलो द रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स, आपका रिक्वेस्ट क्या है, उसके ऊपर रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स क्या आ रहा है, तो उसके लिए यूज किया जाता है वेब सॉकेट। सॉकेट्स इज नथिंग बट अ पोर्ट, वो यूज किए जाते हैं वहां पे वेब सॉकेट बोल के। ओके, सॉकेट अलाउ डेटा to transmit in both direction, continuously making them the ideal for the building the interactive real time web applications हो गए। तो उसको डेवलप करने के लिए हम यूज करते हैं वेब सॉकेट के। अभी उसके कई की फीचर्स है। पहला आपका फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन। फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन मीन्स कम्युनिकेटेड बिटवीन द सेंड एंड रिसीवर्ड साइमल्टेनियसली डेटा। आपका सेंड भी कर रहा है डेटा और रिसीव भी कर रहा है विदाउट वेटिंग द रिस्पॉन्स। आपको रिस्पॉन्स का वेट ना करते हुए अगर मैंने एक रिक्वेस्ट डाल दी, वो रिक्वेस्ट अभी पेंडिंग पे है, तो उसका वेट नहीं करेगा, दूसरी वाली रिक्वेस्ट ऑटोमेटिकली वहां पे आ जाएगी। तो उसके लिए यूज किया जाता है आपका फुल डुप्लेक्स वेब सॉकेट। लो latency communication in the present, reduce the overhead and the essential of the न्यू कम्युनिकेशन। आपका न्यू कम्युनिकेशन जो है उस इसेंशियल्स को आपको रिड्यूस करने के लिए भी उसका यूज किया जाता है। इफिशियंट है, वेब हैव द मिनिमल हिडर ओवरहेडेड कंपेयर्ड, और HTTP मेकिंग द मोर इफिशियंट और रियल टाइम एप्लीकेशन के लिए यूज किया जाता है। बाइनरी डेटा सपोर्ट है उसके लिए, उसके साथ क्रॉस डोमेन सपोर्ट्स है। ये अलग अलग उसके फीचर्स है। उसके बाद हम उसको यूज कैसे करते हैं, एपीआई में जावास्क्रिप्ट के जरिए हम उसको यूज किया जाता है वेब सॉकेट के, वेब एपीआई सॉकेट को। जावास्क्रिप्ट एपीआई टू क्रिएट एंड मैनेज द वेब सॉकेट कनेक्शंस। जैसे कि फॉर एग्जांपल कांस्टेंट सॉकेट इज इक्वल टू न्यू वेब सॉकेट, उसके बाद ws:example.com, उसको मुझे क्या करना है, यूज करना है। तो उसके लिए हम यूज करते हैं आपके वेब सॉकेट का। उसके बाद उसके जरिए क्या किया जाता है, यू कैन देन द लिसन द वेरियस इवेंट सच एज द ओपन करना है, मैसेजेस करना है, क्लोज करना है, हैंडल द वेब सॉकेट कनेक्शंस करना है। तो उसके लिए हम वेब सॉकेट का यूज किया जाता है। ओके, थैंक यू। नेक्स्ट लेक्चर में हम नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे।